क्या आपके वीडियोस में वो फील मिसिंग है? साउंड इफेक्ट्स का मैजिक ट्राई करो। आज मैं आपको 3 ऐसे साउंड इफेक्ट्स दिखाने वाला हूँ जो आपके वीडियोस को इंस्टेंटली नेक्स्ट लेवल पर ले जाएंगे। पहला साउंड इफेक्ट, हुश। जब भी आप कोई ट्रांजिशन ऐड करते हो, एक लाइट हुश इफेक्ट से वो ट्रांजिशन स्मूथ और डायनामिक लगता है। हर ट्रांजिशन में बस थोड़ा हुश ऐड करो और देखो कैसे वीडियो एंगेज होती है। दूसरा साउंड इफेक्ट, टाइपिंग साउंड। जब भी टेक्स्ट या पॉपअप अपीयर हो रहा हो, इससे वो एलिमेंट ज्यादा इंटरेक्टिव लगता है। वीडियो में कोई इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन डालते वक्त ये साउंड इफेक्ट काफी इम्पैक्टफुल होता है। तीसरा साउंड इफेक्ट, onomatopoeia फॉर emojis और स्मॉल ग्राफिक्स। ये साउंड फनी या एंटरटेनिंग एलिमेंट्स को और नोटिसेबल बनाता है। तो ये द 3 मस्ट हैव साउंड इफेक्ट्स जो आपके वीडियोस को इंस्टेंटली एंगेजिंग और फन बनाते हैं।